दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे आप सभी दोस्तों का। और दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टेड होने वाली है। वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को एंड तक देखना। आज हम आपको बताएंगे कि खेतीबाड़ी कैसी होती है, खेतीबाड़ी कैसे करते हैं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं वीडियो की ओर। सेंटर में बलेत्रा लगाया गया है, बलेत्रे के आगे छिड़का लगाया है। और ये साथ में दो बेल, हमारे बेलारी पीछे बैठे हैं, हमारे पापा जी लगाएंगे बेल। बेलों को सबसे पहले रोटी दी जाती है कहीं भी खेत में जोतते हैं तो। आपके सामने ही हो रहा है सब कुछ, देखिए। ये जितने भी कुल देवते वगैरह ये रोट का प्रसाद ग्रहण करेंगे अब सभी लोग यहाँ पे जितने भी खेत में आए हुए हैं। देखिए रोट का प्रसाद, देखिए ये रोट का प्रसाद सभी लोग ग्रहण करते हैं जितने भी खेत में आते हैं सभी लोग। देखिए प्रसाद खा रहे हैं, रोट का प्रसाद है भोलेनाथ का।
कैसी लगी आज की वीडियो आपको? अगर अच्छी लगी तो लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो और सब्सक्राइब भी करो। भाई का धन्यवाद। भाई का चैनल है और इस पर अच्छी अच्छी वीडियो है और सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो।